हाँ तो गाइज़ मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि व्हाट्सएप की रिंगटोन्स कैसे चेंज कर सकते हैं। कि जब मैसेज आता है तो कोई रिंगटोन बजती है या टून छोटी सी क्लिप होती है, उसे कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद पहला ही ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन टून, उस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी रिंगटोन्स किसी भी फोल्डर से चूज़ कर सकते हैं, जैसे रिंगटोन्स पर जाकर या म्यूज़िक कोई डालना चाहते हैं या फाइल मैनेजर से भी आप क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप किसी भी कोई भी रिंगटोन चुन सकते हैं।